प्रायः लोगों की बुद्धि केवल वर्तमान भोग में रहती है कि आज का जीवन हमारा सुखी है, कल किसने देखा है। नहीं, बुद्धिमान वही है जो आज का भी सुख देखे और कल के सुख की व्यवस्था करे। आज आप जिस सुख में आ गए हैं मनुष्य जीवन में, इससे बड़ा कोई सुख नहीं। बड़े भाग मानुष तन पावा, सुर दुर्लभ, सदग्रंथ देवताओं के लिए भी दुर्लभ है। क्या हम सुअर कुत्ता बनकर के सुखी हो पाएंगे? जब हम मनुष्य बनकर सुख न ले पाए तो सुअर कुत्ता बनकर न